إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتن الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين وقال النبي صلى الله عليه وسلم عجبا لأمر المؤمن إن أمره كله خير وليس ذلك إلا للمؤمن إن أصابته ضراء صبر فكان خيرا له وإن أصابته سراء شكر فكان خيرا له وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن عظم الجزاء مع عظم البلاء وإن الله سبحانه وتعالى إذا أحب قوما ابتلاهم فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم وقال عليه الصلاة والسلام لا يزال المؤمن لا يزال البلاء بالمؤمن أو المؤمنة في جسده وماله وولده حتى يلقى الله سبحانه وتعالى وليس عليه خطية أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم برادران اسلام دینی اور ملی بھائیوں نوجوان دوستوں احباب اور بزرگوں قابل احترام ماں اور بہنوں عزیز بچوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں اور آپ کو اس دنیا میں پیدا فرمایا ہمارے لیے اسباب زندگی کا انتظام فرمایا لیکن ہمیں یہ بات اچھی طرح سے اپنے کلام کی آیات میں اور اپنے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث میں آپ کی سنتوں میں آپ کے اقوال و افعال کے ذریعے سے اچھی طرح سے بتلا دیا کہ یہ دنیا آزمائشوں سے بھری ہوئی ہے اس دنیا میں آزمائشیں ہیں ابتلاءات ہیں مصائب ہیں آفتیں ہیں بلائیں ہیں انسان اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اس سنت سے ضرور دوچار ہوگا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک سنت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا ایک طریقہ ہے اللہ تعالیٰ کا اس دنیا میں اس کائنات میں ایک نظام ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کو آزماتا ہے اپنے بندوں کو آزمائشوں میں مبتلا کرتا ہے کوئی ایسا شخص نہیں ملے گا کوئی ایسا فرد بشر نہیں ملے گا جسے آزمائشوں میں مبتلا نہ کیا گیا ہو یا جو آزمائشوں سے نہ گزر رہا ہو اللہ تبارک و تعالیٰ کی کلام کی آیتیں اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہمارے سامنے ہیں امت کے سلف حضرات صحابہ کرام کی زندگیاں ہمارے سامنے ہیں اور ان سے پہلے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت اور ان کی تاریخ قرآن کریم کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث میں بہت سارے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کا نقشہ کھینچا اور ان کی حقیقتوں کو کھول کر کے بیان فرمایا یہ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام یہ اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی اور آپ کی امت کے سب سے زیادہ بہتر لوگ حضرات صحابہ کرام کی زندگیوں کا اور ان کی سیرت کا مطالعہ کر کے دیکھو یہ سب سے زیادہ آزمائے گئے سب سے زیادہ مشکلات کا سامنا انہوں نے کیا سب سے زیادہ دشواریاں ان کے اوپر آئیں ایمان کی بنیاد پر عمل صالح کی بنیاد پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آئے ہوئے حق پر ثابت قدمی کے نتیجے میں انہیں مختلف انداز کی آزمائشوں سے گزرنا پڑا اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نظام ہے آزمائشیں اس کی ہوتی ہیں یا اس کی اتنی زیادہ ہوتی ہیں جس کے پاس ایمان زیادہ ہوتا ہے جس کے پاس عمل صالح زیادہ ہوتا ہے جس کے پاس تقویٰ زیادہ ہوتا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کا سب سے زیادہ مقرب ہوتا ہے سب سے زیادہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں محبوب ہوتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اسے اسی معیار کے مطابق آزماتا ہے تاکہ اس آزمائش میں اس کی جانچ ہو جائے کہ وہ واقعی کھرا ہے یا نہیں ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دین پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر دنیا میں آنے والی آزمائشوں پر بلاؤں پر کیا وہ صبر کر کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلوں سے راضی ہو کر کے زندگی گزار رہا ہے یا پھر آزمائشوں کے آنے کے بعد
वो हाय वाय करना शुरू कर देता है, वावेला मचाना शुरू कर देता है, बेसब्रेपन का मुजाहरा करना शुरू कर देता है। अल्लाह तबारक व तआला आजमाता है, इसलिए नहीं आजमाता कि अल्लाह तबारक व तआला को नहीं पता है, अल्लाह को खूब मालूम है कि कौन क्या करेगा, किसको मुस्तकबिल में क्या करना है। और जो कुछ अल्लाह तबारक व तआला हम आपके बारे में जानता है, उसी को अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे नसीबे में, हमारे मुकद्दर में लिख दिया है। कोई चीज अल्लाह तबारक व तआला ने हम पर थोपी नहीं है, हमारे ऊपर लाजिम नहीं कर दी है ऐसी कि हम जबरन उसे करने पर मजबूर हैं, ऐसी कोई बात नहीं है मेरे भाइयों। तो अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत सारी आयतों में, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारी हदीस में ये सारी बातें बयान फरमाई। उसके बाद आम तौर पर इंसानी बस्ती में इंसानियत की जो ये तादाद है अल्लाह तबारक व तआला के बंदगान की, इन्हें भी आजमाइशों से गुजरना है। आजमाइशें एक तो ईमान, अकीदे, तौहीद खालिस, इस्तिकामत, ऐसे ही तौहीद व सुन्नत की राह पर चलने की वजह से हक की आजमाइशों के तौर पर भी हमें आजमाया जाता है। लेकिन उसके अलावा दुनियावी आजमाइश है, इंसान मुसीबतों में मुब्तला होता है, बीमारियां अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आती हैं, माल में खसारा अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से होता है, कभी खेतियों में फसल में खसारा हो जाता है, फसल नहीं तैयार होती मेरे भाइयों, सैलाब की नजर हो जाती है खेतियां, कभी आग की नजर हो जाती है खेतियां, कभी इंसान बहुत सारी बीमारियों में मुब्तला हो जाता है, कभी इंसान अपनी जात में खुद बीमार होकर के बहुत सारी मुश्किलात से गुजरता है, कभी उसके अहले वयाल, उसके बच्चे, उसके आइजे, उसके आइजा अकारिब, मुख्तलिफ अंदाज के करीब दूर के लोग मुख्तलिफ आजमाइशों से गुजरते हैं। तो मेरे भाइयों, माल की आजमाइश है, सेहत और तंदुरुस्ती की आजमाइश है, इंसान की अपनी जान और जिस्म की आजमाइश है, ये सारी चीजें, इंसान के अपने कारोबार की आजमाइश है, इंसान की जिंदगी में कभी खसारा होता है, कभी नुकसान बहुत ज्यादा हो जाता है, कभी इंसान फायदे में भी रहता है और मुख्तलिफ अंदाज से वो मुश्किलात और मसाइब से गुजरता है। ये अल्लाह तबारक व तआला का कायनाती निजाम है। पिछले चंद महीनों पेशतर या एक साल पेशतर जो हालात थे मुल्क के, बल्कि पूरी दुनिया के, उन हालात में लोग मुख्तलिफ अंदाज की आजमाइशों से गुजरे। मेरे भाइयों, तो आजमाइशों का आना तो हतमी बात है, हतमी मसला है कि आजमाइशें आएंगी, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला की ये सुन्नत है, उसका कायनाती निजाम है। हमारी और आपकी जिम्मेदारियां क्या हैं, हमें इन आजमाइशों को, इन मुसीबतों को कैसे लेना है, कैसे उसके साथ हमारा तआमुल होना चाहिए, कैसा हमारा रवैया उन मुसीबतों के साथ होना चाहिए, आजमाइशों के साथ होना चाहिए, यह असल मसला है जिसे हमें और आपको जानना जरूरी है मेरे भाइयों। और इसकी वजह यह है कि अगर हमने मुसीबतों के साथ, आजमाइशों के साथ, इब्तिलाआत के साथ वो तरीका अख्तियार न किया जो करना चाहिए अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से, तो याद रखें कि हम मजीद मुसीबतों में मुब्तला हो जाएंगे, मजीद और ज्यादा परेशानियों में आ जाएंगे। उसकी एक छोटी सी वजाहत इस तरह से हम कर सकते हैं कि अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में इस बात को बहुत अच्छी तरह से समझाया है। देखें मेरे भाइयों, आजमाइशें तो आएंगी, हमारे कारोबार का मसला आएगा, हमारे जिस्म का मसला आएगा, हमारी सेहत का मसला आएगा, मौत, बहुत सारे अज़ा क़ारिब की मौत हो जाएगी, बहुत सारी बीमारियों का सामना करना होगा, खेतियों में आजमाइशें आएंगी, कारोबार में आजमाइशें आएंगी, ये मसला तो हतमी है। लेकिन हमें समझना यह है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इन हालात में क्या करने का हुक्म दिया है, हमें इन हालात में कैसे इसके साथ मुआमला करना चाहिए, कैसा हमारा बिहेव होना चाहिए, यह हमें जानने की जरूरत है। हमने आपके सामने तिर्मिजी की एक रिवायत जो हसन दर्जी की है पढ़ी है, अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस हदीस के अंदर हमारी रहनुमाई फरमाई है, हमारा रवैया क्या होना चाहिए, मुसीबतों को कैसे लेना चाहिए, आजमाइशों के साथ कैसा तआमुल होना चाहिए। अल्लाह के नबी फरमाते हैं, इन्ना इज़ामल जज़ाई मा इज़ामिल बला, सुन लो अच्छी तरह से, इज़ामिल जज़ा मा इज़ामिल बला, बड़ा बदला, बड़ा अजर व सवाब बड़ी आजमाइशों पर मिलता है, बड़ी आजमाइशों पर बड़ा बदला मिलता है, जितनी बड़ी आजमाइश उतना बड़ा बदला, जितनी बड़ी आजमाइश उतना बड़ा सब्र, उतना बड़ा अजर व सवाब, जितनी आजमाइश, जितनी मशक्कत, जितनी तकलीफ, जितनी दुश्वारियों का सामना इंसान करता है अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से, उसी कदर उसे अल्लाह तबारक व तआला अजर व सवाब से नवाजता है। तो इन अज़ामिल जज़ा मा अज़ामिल बला ये कायदा बन गया है मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से निकला हुआ ये जुमला कायदा है। हमें जान लेना चाहिए कि मुसीबत
जितनी बड़ी है, जितनी हम मशक्कतें बर्दाश्त करेंगे, जितना ज्यादा हम तहम्मुल करेंगे, जितना ज्यादा अल्लाह तबारक व तआला के फैसलों पर राजी रहेंगे, जितना ज्यादा अल्लाह तबारक व तआला पर की तरफ से आने वाली मुसीबतों पर सब्र करेंगे, जजा फजा नहीं करेंगे और सब्र के दर्जे से आगे बढ़कर के शुक्रिये का काम भी करेंगे, उतना ज्यादा अजर और सवाब अल्लाह तबारक व तआला हमें अता फरमाएगा। तो मुसीबतों को मुसीबत समझने के बजाय हमें उसे एक चांस समझने की जरूरत है, एक अवसर और एक मौका समझने की जरूरत है कि ये मुसीबतें हमारा दर्जा बढ़ाने के लिए आती हैं, हमें फायदा पहुंचाने के लिए आती हैं, हमारा अजर और सवाब बढ़ाने के लिए आती हैं, हमारे ईमान में इजाफा करने के लिए आती हैं, हमें मजीद मुस्तकबिल में आजमाइशों पर सब्र करने का मुस्तहकम और ठोस हौसला देने के लिए आती हैं। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो सब जितना बड़ा जितनी बड़ी मुसीबत जितना जितनी बड़ी बला उतना ही बड़ा अजर व सवाब। उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, यह भी कायदा है, इन अल्लाह ताला इज़ा अहब्ब क़ौमन इब्तलाहुम, जब अल्लाह तबारक व तआला किसी कौम को किसी कौम से मोहब्बत करता है तो उसे आजमाता है, जब अल्लाह तबारक व तआला किसी से मोहब्बत करता है तो उसे आजमाता है, इन अल्लाह ताला इज़ा अरादा बिअब्दिन खैरन युसिब मिन्हु, बुखारी की रिवायत, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदे के साथ भला करना चाहता है तो उसी मुसीबत में डाल देता है, उसे आजमाइश मुब्तला कर देता है। आप सोचें, हम सोचें मेरे भाइयों, कि हम मुसीबतों को कैसे हैंडल करते हैं, मुसीबतों के साथ तामुल कैसा करते हैं। मुसीबतें आ गई, कोई परेशानी आ गई, कोई हादसा हो गया, किसी की मौत हो गई, कोई बीमारी आ गई, कोई मालो दौलत में खसारा हो गया, कारोबार में कोई दिवालिया हो गया, कोई आग लग गई, कोई सैलाब आ गया, कोई घर चला गया, कोई कारोबार चला गया, तो हम उसे खुद अपने आप में बहुत बड़ी आफत समझ लेते हैं। हमें चाहिए कि हम उन तमाम फैसलों पर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से राजी बा रजा रखें, खुश रहें, फैसले पर राजी रहें और उसे ऐसे समझें जैसे हमें और आपको मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझने का हुक्म दिया है। अल्लाह तबारक व तआला जब किसी के साथ भला करता है तो उसे आजमाइश में डाल देता है, उसे मुसीबत में मुब्तला कर देता है। क्यों? इसलिए कि मुसीबत में डाला गया है, अब अगर वो संभल गया और सब्र से काम लिया, अल्लाह तबारक व तआला के उस फैसले पर राजी रहा, शुक्रिया अदा किया, तो अल्लाह तबारक व तआला भी उससे राजी हो जाएगा, उससे खुश हो जाएगा, उसे अजर व सवाब और बदला अता फरमाएगा। और अगर नाराज हो गया और अगर मुंह भी सोरने लगा, दिल छोटा करने लगा, ओल पोल बकने लगा, तकदीर का इनकार करने लगा, अल्लाह तबारक व तआला के फैसले से मेरे भाइयों झुंझलाने लगा, तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से उसकी सजा मेरे भाइयों ये होती है कि एक तो अजर व सवाब से महरूम कर दिया गया और अल्लाह तबारक ताला की आजमाइश में और उसकी तरफ से आने वाली इब्तिला में नाकाम हो गया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? आपने फरमाया, जब अल्लाह तबारक व तआला किसी से मोहब्बत करता है तो उसे आजमाता है। अब जब आजमाइश आ गई, अल्लाह के नबी फरमाते हैं, मन रज़िया फलहु रिज़ा व मन सखिता फलहु सखत, जो राजी होगा, जो उस फैसले से राजी होगा, उस मुसीबत से राजी होगा, उस इब्तिला से राजी होगा, अल्लाह तबारक व तआला भी उससे राजी होगा, और जो उसे नाराजगी का इजहार करे, जो उससे झुंझलाहट का इजहार करेगा, जो बेसब्रेपन का इजहार करेगा, जो अल्लाह तबारक व तआला पर ओल फोल कमेंट करेगा, बहुत सारी नाज़ेबा बातें अल्लाह तबारक व तआला की जात के बारे में, अल्लाह तबारक व तआला के फैसले के बारे में करेगा, अल्लाह तबारक व तआला भी उससे नाराज हो जाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में क्या बयान फरमा दिया? आपने ये बतला दिया, जिसके ऊपर मुसीबत आती है, कोई भी मुसीबत आती है, उस मुसीबत को अगर वो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक कायनाती फैसला समझकर और अपने हक में बेहतर समझकर कबूल कर लेता है तो अल्लाह तबारक व तआला उससे राजी हो जाता है। देखें, अगर आदमी नाराज हो जाए, बेसब्रेपन का मुजाहरा करे, कमेंट करे, तबसरे करे अल्लाह तबारक व तआला के बारे में, बहुत सारे लोग कहते हैं, बहुत सारे लोग, अल्लाह तबारक व तआला हम सबको आफियत की तौफीक अता फरमाए, कोई मुसीबत आ गई, कोई परेशानी आ गई, खसारा हो गया, दिवालिया हो गया, तो हम बड़ी जल्दी से कह देते हैं, अल्लाह तबारक व तआला को मुझे ही आजमाना था, मुझे अल्लाह तबारक व तआला को मुझे ही मुसीबत में डालना था, ऐसे भी मेरी पूंजी कितनी है, मुझे अल्लाह ने क्या दिया है, मेरे साथ क्या अल्लाह तबारक व तआला ने कर दिया, आजमाना ही था तो फला को आजमाना चाहिए था, जिसके पास इतनी दौलत है, इतने असबाब जिंदगी है, इतने वसाइल है, उन्हें आजमाना चाहिए, कुफार आजमाए जाए, मुशरिकीन आजमाए जाए, मेरे भाइयों अल्लाह तबारक व तआला का फैसला अटल है, मुशरिकीन की आजमाइश अजाब है, मुशरिकीन की आजमाइश अजाब है, कुफार की आजमाइश अजाब है, ईमान वाले की आजमाइश उसके दर्जे को बढ़ाने का जरिया है, उसके सबब
उसके अजर सवाब को बढ़ाने का जरिया है। अजर सवाब के साथ साथ अल्लाह तबारक ताला उसे मुस्तकबिल में अपनी रिजा के रास्ते पर चलने की तौफीक अता फरमाता है। तो ईमान वाला अलग अंदाज में मुसीबतों को समझता है और कुफार अलग अंदाज में समझते हैं, लेकिन अगर हम ईमान वाले भी अल्लाह तबारक ताला के इस फैसले से राजी ना हो और आने वाली मुसीबतों को मुसीबत और सरासर अल्लाह तबारक ताला की तरफ से अजाब समझ लें और उससे झुंझलाहट का इजहार करें तो बड़ा खसारा हो जाएगा। एक बात तो यह है कि वो मुसीबत आ गई, आजमाइश हो गई, अब कोई फायदा मिलना था नहीं मिला तो भी मुसीबत, या कोई नुकसान हो गया जिससे बचना था तो भी मुसीबत। तो एक तो मुसीबत के नतीजे में जो उसे झेलना था उसे वो झेल रहा है, दूसरी बात, दूसरी मुसीबत उसके ऊपर ये आ जाएगी कि अल्लाह तबारक व तआला भी उससे नाराज हो जाएगा, अल्लाह तबारक व तआला भी उससे नाराज हो जाएगा। मन रज़िया फलहु रिज़ा व मन सख़िता फलहु सख़त, जो राजी होगा अल्लाह उससे राजी होगा, जो ना खुश होगा अल्लाह तबारक व तआला उससे नाराज हो जाएगा, ना खुश हो जाएगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात समझा दी कि अगर मिसाल के तौर पर मुसीबत आई तो एक तो मुसीबत झेल रहा है और उस पर राजी न होने की वजह से, जुझलाने की वजह से यह दूसरी मुसीबत आ रही है कि अल्लाह तबारक व तआला उससे नाराज हो जा रहा है। और अगर अल्लाह तबारक व तआला अल्लाह की तरफ से आने वाली, अल्लाह बंदा अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आने वाली आजमाइशों पर मुसीबतों पर सब्र से काम ले, रिजामंदी का इजहार करे, अल्लाह तबारक व तआला की इस मुसीबत पर भी शुक्रिया अदा करे। और आएगी बात मेरे भाइयों कि मुसीबत पर सिर्फ सब्र नहीं है, सब्र तो एक दर्जा है, राजी होना एक दर्जा है, सब्र करना उससे बड़ा दर्जा है, और इससे बड़ा दर्जा यह है कि इंसान अल्लाह तबारक व तआला का शुक्रिया अदा करे। मुसीबत पर सब्र सुनते हैं, अल्लाह की रहमतों पर शुक्रिया सुनते हैं, लेकिन नहीं, इसके अलावा भी एक कायदा है कि इंसान अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आने वाली मुसीबतों पर शुक्रिया अदा करे अल्लाह तबारक व तआला का। यह बहुत ऊंचा दर्जा है जो अल्लाह तबारक व तआला मुकर्रबीन को अता फरमाता है, जो अपने बहुत ज्यादा करीबी और महबूब बंदों को अता फरमाता है। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी परेशानी में होते, किसी मुसीबत में होते, कोई नागवार मामला आपके साथ पेश आ गया होता और कोई आपसे पूछता अल्लाह के नबी क्या हाल है, खैरियत तो है, अल्लाह के नबी रिसालतु सलाम उस नाजुक हालत में भी जवाब देते थे अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्लि हाल, अल्हम्दुलिल्लाहि अला कुल्लि हाल, हर हाल में अल्लाह तबारक व तआला की हमद है, हर हाल में अल्लाह तबारक व तआला की तारीफ और उसका शुक्रिया है। तो यह दर्जा आला दर्जा है कि सब्र किया जाए, रिजामंदी का इजहार किया जाए, सब्र किया जाए, अल्लाह ताला के फैसले पर राजी रहा जाए। और इससे ऊंचा दर्जा है कि बंदा अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से आने वाली इब्तिलाआत पर, आजमाइशों पर अल्लाह ताला का शुक्रिया अदा करे, उसकी हमद करे, हर हाल में अल्लाह तबारक व तआला की हमद है, तो ये आला दर्जा है। तो एक बात तो ये हो गई कि मुसीबतों पर अगर नाराजगी का इजहार किया, बेसब्रेपन का इजहार किया, ओल फोल जबान इस्तेमाल किया, तो दो परेशानियां, एक तो ये परेशानी, दूसरी अल्लाह ताला की नाराजगी। और अगर बंदा अल्लाह ताला के फैसले पर राजी हो जाए तो उस मुसीबत को जो आई है उसे तो टाल नहीं सकता था, उसे तो आना ही था उसके ऊपर, तो एक ही मुसीबत आई और दूसरी मुसीबत अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ना आई, क्योंकि बंदा अल्लाह तआला के फैसले पर राजी है, खुश है, अल्लाह तआला की हम्द करता है, उसका शुक्रिया अदा करता है। मेरे भाइयों, अल्लाह के कलाम, अल्लाह के नबी की हदीस के अंदर बहुत सारी बातें हैं, मैं कुछ बातें आपके सामने अर्ज करना चाहता हूं। देखें, यह जो तरीका है कि अच्छाइयां आए, भलाइयां मिले, माल आए, दौलत आए, फायदा मिले, प्रॉफिट आए, सेहत रहे, तंदुरुस्ती रहे और बीमारी ना रहे, मौत ना रहे, ये सारी मुसीबतें अगर इंसान के ऊपर ना आए तो इंसान कहे कि बहुत अच्छा है, दीन की जिंदगी बहुत अच्छी जिंदगी है, अल्लाह के तकवे की जिंदगी बड़ी अच्छी जिंदगी है, कुरान और सुन्नत की जिंदगी बड़ी अच्छी जिंदगी है, इस्लाम पर अमल करने की बरकतें हमारी जिंदगी में दिखाई दे रही है। और अगर इंसान की जिंदगी में मुसीबत आ जाए, परेशानी आ जाए, मौत आ जाए, हिलाकत हो जाए, बीमारी आ जाए, कोई हादसा हो जाए, कोई सुनामी आ जाए, कोई सैलाब आ जाए, कोई आसमानी जमीनी आफत आ जाए, तो इंसान दीन से बरगश्ता होना शुरू हो जाए, दीन से दिल लगाना कम कर दे, अल्लाह की इबादत से दिलचस्पी उसकी कम हो जाए, ये ईमान की बहुत बड़ी कमजोरी का जरिया है, बहुत बड़ी कमजोरी का सबब है। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी ऐसे ही मसला हुआ था, बहुत सारे आराबी देहाती आते थे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पर हाथ रख करके बैत करते थे, इस्लाम कबूल कर लेते थे, और इस्लाम कबूल करने के बाद कुछ मदीने में ठहरते थे और कुछ मदीने से वापस जाकर के अपने कबीलों में रहा करते थे। मेरे भाइयों, इन लोगों के साथ मसला क्या था, एक तबका ऐसा था जो बिल्कुल इस्लाम में इसलिए दाखिल होता था, बिल्कुल किनारे, इस्लाम के बिल्कुल मुडेर पर आता था,
किनारे आता था और देखता था कि इस्लाम लाने के बाद हमारी जिंदगी का क्या हाल होता है, हमारी दौलत का, हमारे कारोबार का, हमारे जानवरों का, हमारी खेतियों का, हमारे बच्चों की सेहत और तंदुरुस्ती का, हमारी जिंदगी के मसलहतों का क्या होता है। अगर अच्छा रहा तब तो ये दीन बड़ा अच्छा है जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लेकर के आए, और अगर मुसीबतें आ गई, परेशानियां आ गई, दुश्वारियां आ गई तो नहीं नहीं ये दीन बहुत बुरा है, बड़ी नहूसत वाला दीन है, ये देखो जब से इस्लाम कबूल किया है मुसीबतें ही मुसीबतें हैं। ये तरीका कुछ लोग अख्तियार करते थे, सही बुखारी वगैरह की रिवायत में इसकी तफसीलात मौजूद है। ऐसे मौके पर अल्लाह तबारक व तआला ने आयत करीमा नाज़िल फरमाई, وَمِنَ النَّاسِ مَن يَعْبُدُ اللَّهَ عَلَى حَرْفٍ فَإِنْ أَصَابَهُ خَيْرٌ اطْمَأَنَّ بِهِ وَإِنْ أَصَابَتْهُ فِتْنَةٌ انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है कुछ लोग ऐसे हैं, इंसानों में कुछ लोग ऐसे हैं जो अल्लाह तबारक व तआला की इबादत बिल्कुल किनारे बैठ करके करते हैं, पूरे तौर पर इस्लाम में पूरे इखलास के साथ, पूरी आमादगी के साथ, पूरी तवज्जो के साथ, पूरे लगाव के साथ, पूरी मोहब्बत के साथ इस्लाम में दाखिल नहीं होते, बिल्कुल मुडेर पर किनारे रहते हैं, आला हर्फ बिल्कुल किनारे अल्लाह ताला की इबादत करते हैं। फइन असाबहु खैर, अगर भलाई मिलती है, सही बुखारी में हजरत इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान फरमाते हैं, भलाई मिलने का मतलब यह है कि अगर मिसाल के तौर पर वो इस्लाम ले आया, मुसलमान हो गया, तो अब वो देखता था कि मेरी जिंदगी का क्या हाल होता है। अगर वो जानवरों के पालने वाला, जानवरों के पालन का काम करता है, तो वो ये देखता था कि इस्लाम लाने के बाद मेरे जानवरों में बढ़ोतरी हो रही कि नहीं हो रही है, बच्चे जो जानवर जो बच्चे जन रहे हैं, बकरियां हैं, ऊंटनियां हैं वगैरह, इनमें इजाफा हो रहा है कि नहीं हो रहा है, वो जिंदा रहती है कि मर जाती है। खेती वाला सोचता था कि खेती में फसल ज्यादा हो रही कि नहीं हो रही है, उसकी अपनी बीवी अपने बच्चे के बारे में सोचता था कि इस्लाम लाने के बाद क्या सेहत और तंदुरुस्ती है या नहीं है, मौत तो नहीं हो रही है, जिंदगी सलामती के साथ कट रही है या नहीं कट रही है, ये सारी हालात अगर ये सब मिलता, फैन असाबहु खैर, अगर भलाई उसे भी तो इस्लाम पर मुतमईन हो जाता कि इस्लाम बड़ा अच्छा दीन है, बड़ा अच्छा दीन है, ये मोहम्मद जो दीन पेश कर रहे हैं ये बड़ा अच्छा दीन है, भलाई का दीन है, ये देखो दौलत है, ये देखो जानवर है, ये देखो खेतियां हैं, ये देखो सेहत है, तंदुरुस्ती है, जिंदगी के असबाब वसाइल मिल रहे हैं। और अगर मुसीबत आती, फइन असाबतहु फितना, और अगर कोई फितना लग जाता था, यानी ऐसी चीज आ जाती थी जिससे वो आजमाइश में पड़ जाता था, तो अल्लाह तबारक व तआला ने क्या फरमाया, इनकलब अला वजही, तो अपने मुंह के बल पलट जाता था, यानी मुर्तद हो जाता था, इस्लाम से बरगश्ता हो जाता था, ये दीन नहीं चाहिए। ये देखो इस्लाम लाया तो मौत हो गई, इस्लाम लाया तो खेती में खसारा हो गया, इस्लाम लाया तो बच्चे नहीं पैदा होते, जानवर मवेशियों में फायदा नहीं होता, इनकलब अला वजही, तो ऐसा शख्स अपने मुंह के बल पलट जाता, यानी क्या मतलब, इस्लाम से मुर्तद हो जाता, बरगश्ता हो जाता। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, अल्लाह फरमाता है खसरत दुनिया वल आखिरा, ये दुनिया का भी खसारा है, आखिरत का भी खसारा है, ज़ालिका हुवल खुसरानुल मुबीन, और इससे बड़ा और इससे खुला नुकसान तो हो ही नहीं सकता इंसान का कि दुनिया भी चली जाए, इंसान की आखिरत भी चली जाए, ये सबसे बड़ा और सबसे खुला हुआ खसारा हो जाता है। आप देखें यही मसला है, अगर हमने अल्लाह की तरफ से आने वाली मुसीबतों पर सब्र और शुक्र से काम लिया, तो एक मुसीबत आई है, दूसरी मुसीबत नहीं आएगी अल्लाह की नाराजगी की, अजर और सवाब से महरूम होने की, दर्जात की बुलंदी न मिलने की मुसीबत नहीं आएगी। लेकिन अगर हमने बेसब्रेपन का मुजाहरा किया और ओल फुल तरीका अख्तियार किया, दीन से दूरी का रास्ता अख्तियार किया, दीन से बर्दश्तगी का माहौल बना दिया, तो ऐसी सूरत में दूसरी मुसीबत आ जाएगी कि अल्लाह तबारक व तआला हमको आपको मेरे भाइयों आए एक मुसीबत में डाल चुका है, और दूसरी मुसीबत यह आ गई है कि हम दीन से दूर होते चले जा रहे हैं, अल्लाह की तरफ से मुसीबतें आ गई हैं और मजीद मुसीबतों का दरवाजा हमने खोल दिया है, ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझाया है। मेरे भाइयों, अल्लाह के नबी मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और भी एक दो हदीसें आपके सामने पढ़ी गई हैं। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने यह मसला भी समझा दिया है कि आखिर मुसीबतों पर सब्र करने का, मुसीबतों को अवसर समझने का, मुसीबतों को अजर व सवाब पाने का जरिया समझने का, मुसीबतों को रफे दर्जात का सबब समझने का फायदा, और उसका अंजाम क्या होता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा युसीबुल मुस्लिमा मिन वसबिन वा
نصب ولا هم ولا حزن حتى الشوكة يشاكها الا كفر الله بها من خطايا. صحیح بخاری وغیرہ کی روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن کو جو بھی مصیبت کا سامنا کرنا پڑتا ہے, مصیبت دیکھو چھوٹی مصیبت, ہم تو خسارے کی بات کر رہے ہیں اور بڑے بڑے نقصان کی بات کر رہے ہیں, اگر اتنا سا اتنی سی مصیبت آ جائے کہ ایک مومن کو ٹھیس لگ جائے, اس کے پیر میں چلتے چلتے ٹھیس لگ جائے, اس کے انگوٹھے میں چوٹ آ جائے, اس کا انگوٹھا نکل جائے مثال کے طور پر, خون جاری ہو جائے, یا مثال کے طور پر کوئی معاملہ ہو جائے غم کا, کوئی معاملہ ہو جائے ٹینشن کا, کوئی معاملہ ہو جائے ڈپریشن کا, فکر مندی کا, یا مثال کے طور پر ایک کانٹا بھی اس کے پیر میں چبھ جائے, اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم اگر اس چیز پر مسلمان راضی ہے, اس فیصلے پر راضی ہے, تو ایسی صورت میں اللہ تبارک و تعالی اس معمولی معمولی مصیبت کے نتیجے میں بھی اس کے گناہوں کو مٹا دے گا, اس کے گناہوں کا کفارہ بنا دے گا. اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں ابتلاءات کا, آزمائش کا فلسفہ یہ ہے میرے بھائیوں, اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں امتحان کا انجام یہ ہے, امتحان میں کامیابی کا نتیجہ یہ ہے, یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتلا دیا ہے. تو اب ہماری مشکل یہ ہے کہ ہم ایک تو ایمان والے ہیں, عمل صالح کرنے والے ہیں, اس کے بعد اگر ہم یہ سوچیں کہ مصیبتیں ہمارے اوپر کیوں آتی ہیں یا نہیں آنا چاہیے یا بے صبر پن کا مظاہرہ کریں, تو آپ بتائیے کہ کتنا بڑا خزانہ خود اپنے آپ میں ہے کہ ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلے سے اپنے آپ کو راضی نہ کیا. ہماری ذمہ داری ہے ہم یہ سمجھیں کہ مسلمانوں پر اور تمام انسانوں پر اس دنیا میں کائنات میں آزمائی مصیبتیں آئیں گی. خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, موت و زندگی کسی کی بھی ہو, کسی کی بھی ہو, موت اور زندگی اللہ تبارک و تعالیٰ نے آزمائش کے لیے پیدا کیا ہے تاکہ آزمائے کہ اچھا عمل کرنے والا کون ہے, مخلص کون ہے, متبع سنت کون ہے, اللہ کی رضا پر چلنے والا کون ہے, اسی کی جانچ کے لیے, اسی کی پڑتال کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ موت و زندگی پیدا فرمائی ہے. تو دنیا دار الابتلاء ہے, آزمائش کی جگہ ہے, آزمائش کا گہوارہ ہے. آزمائشوں سے بچنے کی کوشش نہ کرو بلکہ آزمائشوں کا استقبال کرو, آزمائشوں کی آؤ بھگت کرو, آزمائشوں میں کامیاب ہونے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرو, اللہ کے فیصلے پر راضی رہو. موت ہو جائے گی کسی قریب کی, صبر کر لو, اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس کا نیبل بدل مانگو, مالی خسارہ ہو جائے باویلا مت مچاؤ, اللہ تبارک و تعالیٰ کے فیصلے پر راضی رہو اور یہ دعا کرو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اگر ہم سے کوئی کوتاہی کوئی گناہ کا کام ہو رہا تھا جس کی سزا مل رہی ہے تو اس گناہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اور آپ کو بچنے کی توفیق عطا فرمائے. تو یہ طریقہ ہمارا ہونا چاہیے. آپ کانٹے کے بدلے میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ گناہوں کو معاف فرماتا ہے. کون کہتا ہے کہ مصیبتیں عذاب ہیں؟ کون کہتا ہے کہ مومن کے حق میں مصیبتیں عذاب ہیں؟ نہیں, یہ مصیبتیں عذاب اس وقت ہو جائیں گی جب ہم مصیبتوں کو صبر کے ساتھ نہیں لیں گے, رضا کے ساتھ نہیں لیں گے, اللہ کے شکریہ کے ساتھ نہیں لیں گے, اللہ کے فیصلے پر راضی رہ کر کے نہیں لیں گے, اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے مستقبل میں مزید کامیابی کے لیے دعا نہیں کریں گے, تو یہ مصیبتیں واقعی ہمارے لیے عذاب بن جائیں گی. ورنہ اگر ہم نے اسے ویسے لیا جیسے لینا چاہیے تو یہ بہت بڑے فیصلے کا, بہت بڑے خیر کا, بہت بڑی بھلائی کا سبب ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہمارے سامنے, اللہ کے نبی نے فرمایا تھا لا يزال البلاء اور بڑی عظیم شان ہے, لا يزال البلاء بالمؤمن او المؤمنات فی جسده او ماله او ولده حتى يلقى الله وليس عليه من الخطيه. اللہ کے نبی فرماتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم ایک مومن مرد یا مومن عورت, عورتیں ہماری مائیں بہنیں بھی ہیں مجلس میں, ان کے یہاں اور زیادہ بے صبرہ پن ہوتا ہے, ان کے یہاں رونا دھونا جزا فضا ہائے وائے کرنا بہت زیادہ پایا جاتا ہے الا ماشاءاللہ. اس لیے خاص طور پر سمجھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں عام حدیثیں سب کے لیے ہیں, مردوں کے لیے بھی عورتوں کے لیے بھی ہیں, لیکن چند نصوص کتاب اللہ کی آیات میں, چند نصوص محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں ایسے موجود ہیں جن میں خصوصیت کے ساتھ
मर्दों के साथ औरतों को शुमार किया गया है, मर्दों के साथ औरतों का सेगा इस्तेमाल किया गया है, मोमिन के साथ मोमिना, मुस्लिम के साथ मुस्लिमा। अल्लाह तबारक तआला ने अपने कलाम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों में इस्तेमाल फरमाया, इसे ताकीद बताना मकसद है, वरना जो भी अल्लाह का दीन है वो सब के लिए है, मर्दों के लिए भी वैसे ही है, ऐसे ही औरतों के लिए भी है, कोई फर्क नहीं है। यहां देखिए अल्लाह के नबी फरमाते हैं, मायुसीबुल मुस्लिमा मिन मायुस्मा ला यजारुल बलाउ बिल मुमिनी वल मुमिनति, मुसीबत इब्तिला आजमाइश मोमिन मर्द के साथ और ऐसे ही मोमिन मोमिना औरत के साथ मुसलसल लगी रहती है। बला इब्तिला आजमाइश मोमिन मर्द के साथ मोमिना औरत के साथ मुस्तकिल चलती रहती है, आजमाइश चलती रहती है, मुसीबत आती रहती है। और ऐसा होता है कि नहीं होता है, अभी खसारा हो गया और बच्चे की तबीयत खराब हो गई, फिर फला की मौत हो गई, फिर दूसरा नुकसान हो गया, फिर तीसरा नुकसान हो गया, आदमी मुसलसल कभी आजमाइशों में गिरा रहता है। इससे भी मेरे भाइयों बेसब्रेपन का मुजाहरा नहीं करना है, हम ईमान वाले हैं, ईमान वालों का सेवा क्या होना चाहिए हमें उसे जानने की जरूरत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलसल बराबर मुसीबत लगी रहती है मोमिन मर्द के साथ मोमिन औरत के साथ, फी जसदिही जिस्म के अंदर जिस्मानी मुसीबत आती है, सेहत का मसला तंदुरुस्ती का मसला, मेरे भाइयों बीमारियां आती हैं, बहुत बड़े बड़े रोग आते हैं, ऐसे डिसीज भी आते हैं जो ठीक नहीं होते, लाइफ टाइम बीमार, हमेशा दवा खाना है, हमेशा इलाज करना है, हमेशा परेशानियां झेलनी है, हमेशा मुश्किलात का ही सामना करना है, और इंसान मौत को सोचता है कि अब मौत तक ये सिलसिला चलेगा, ऐसे हालात भी आ जाते हैं। लेकिन फिर भी मेरे भाइयों फिक्र करने की जरूरत नहीं है, अल्लाह से इतना मजबूत ईमान तलाश करो, अल्लाह से इतना मजबूत और ठोस ईमान मांगो कि अल्लाह तबारक व तआला ऐसे हालात में भी संभलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बल आलमीन। क्या कहा अल्लाह के नबी ने, मुसलसल बीमारी चलती रहती है, जिस्म के अंदर तकलीफ आती रहती है, जिस्मानी इब्तिला जिस्मानी मुसीबत, वफी मालिही माली तकलीफें आती रहती हैं। हमारी जिंदगी के बड़े मसाइल यही तो है ना, अपने जिस्म का मसला, अपने माल का मसला, अपनी औलाद का मसला, इन्हीं तीनों बातों को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आम इंसानियत के मसाइल, इंसानियत के आम मसाइल अल्लाह तबारक व तआला ने, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तीन चीजें बयान फरमा दिया, इंसान की अपनी जात, अपना जिस्मो जान, अपना जिस्म और अपनी जान, उसके माल और उसके माल और उसकी औलाद, यही मसला है मेरे भाइयों, और इसी का तस्करा कुरान करीम में भी बार बार किया गया है, मा अग्ना अन्नी मालिया हलक अन्नी सुल्तानिया, मेरे भाइयों ऐसे ही क्या फरमाया अबू लहब की वाकये में, सूरह लहब के अंदर अल्लाह तबारक व तआला ने क्या फरमाया, उसे कोई फायदा नहीं पहुंचाया ना उसके माल ने ना उसकी औलाद ने। मालो औलाद ये बड़े मसाइल भी हैं, और इंसानी जिंदगी का सबसे बड़ा मसला भी इन्हीं को संभालने का और इसी की लालच का और इसी के सिलसिले में फिक्रमंदी का है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस्मानी तकलीफें, माली मसाइल, औलाद के मसाइल लगे रहते हैं, ये सिलसिला चलता रहता है, चलता रहता है, इंसान जूझता रहता है, इंसान झेलता रहता है, लेकिन फिर भी हालत क्या हो जाती है, हत्ता यल्कल्ला, मरते दम तक यह सिलसिला चलता रहता है, मुसीबतों में चलता रहा, मौत हो गई आदमी के, लेकिन मुसीबत से छुटकारा उसको नहीं मिला, लेकिन फायदा क्या मिलेगा, यल्कल्लाह लैसा अलैही खतिया, जब अल्लाह के सामने हाजिर होगा, अल्लाह से मुलाकात करेगा, तो उसके नाम पर कोई गुनाह मौजूद नहीं होगा, उसके नाम पर उसके हवाले से कोई गुनाह होगा ही नहीं, सारे गुनाह अल्लाह तबारक तआला ने मुसीबतों के बदले में खत्म कर दिए, सारे गुनाहों का कफारा बना दिया इन मुसीबतों को। मेरे भाइयों इसलिए हमें चाहिए कि मुसीबतों को ऐसे हैंडल करें, आजमाइशों को ऐसे हैंडल करें, आजमाइशों के साथ मुसीबतों के साथ हमारा रवैया, हमारा तआमुल, हमारा वतीरा क्या होना चाहिए, जिसके जरिए से हम मुसीबतों को अपने लिए ऑफर समझ सकते हैं, मुसीबतों को अपने लिए रहमत बना सकते हैं, मुसीबतों को अपने लिए एक बहुत बड़ा खैर का जरिया और अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से अजर व सवाब का सबब बना सकते हैं। ये सब मेरे भाइयों तालीमात है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। आखिरी बात, अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस, इसमें आपने फरमाया था, अजबल लि अमरिल मोमिन, मोमिन का मामला बड़ा अजीब गरीब है, मोमिन का मसला, मोमिन का मामला बड़ा अजीब गरीब है, आजबन ताज्जुब खेज है, भाने वाला,
इंसान मोमिन का मामला सुनता है, मोमिन के हालात को देखता है, मोमिन के साथ जो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से फजल है, आदल है, करम है, जब उसका मुशाहदा इंसान करता है तो हैरत में पड़ जाता है, ताज्जुब में पड़ जाता है, इंसान के दिल में आ जाती है वो चीज। क्या फरमाया? अगर मोमिन को, और अल्लाह के नबी ने भी फरमाया कि ये चीज मोमिन के सिवा किसी को हासिल भी नहीं, मोमिन के अलावा ये चीज किसी को मैसर नहीं है, ये शान ईमान वाले की है, ये शान शान मोमिन की है। इज़ा इन असाबतु सर्रा, अगर उसे कोई खुशी की चीज मिलती है, उसे कोई रहमत मिलती है, उसे कोई नेमत मिलती है, उसे कोई फायदा मिलता है, शाकारा, वो अल्लाह तबारक व तआला का शुक्रिया अदा करता है, फकाना खैरन लहू, और ये शुक्रिया अदा करना उसके लिए बेहतर होता है, उसके लिए खैर का जरिया होता है। वही ना साबत हो दर्रा, और अगर कोई उसे मजरत, कोई तकलीफ, कोई परेशानी, कोई आफत, कोई बला पहुंचती है, साबारा, तो अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से उसे उससे राजी रह करके सब्र करता है, फकाना खैरन लहू, और उसके लिए बेहतर होता है। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बतला दिया है। तो हमारा मामला बड़ा अजीबो गरीब है, तो जैसे अजीबो गरीब है हमें वैसे ही उसे हैंडल करना है, हमें उसमें कोई तब्दीली करने की गुंजाइश नहीं है मेरे भाइयों। अच्छा, एक अगर हम गिनाना चाहें जरा सरसरी तौर पर दो चार बातें कि इसका फायदा क्या होता है, मुसीबतों का फायदा क्या है इंसानी जिंदगी पर, इंसानी जिंदगी मुसीबतों के फायदे क्या हैं, तो कई एक फायदे हैं, दो चार आठ दस बीस फायदे हैं किताब और सुन्नत के दलाइल के अंदर, मैं सिर्फ गिनाना चाहता हूं चंद बातें मेरे भाई। सबसे बड़ा फायदा यह है कि ईमान बढ़ जाता है, ये इल्म बढ़ जाता है, ये मारिफत आ जाती है मोमिन के पास कि हर तरह का नफा देने वाला अल्लाह तबारक व तआला है, हर तरह का नुकसान पहुंचाने वाला अल्लाह तबारक व तआला है, ये ताकत किसी के पास नहीं है, ताकत नफा नुकसान पहुंचाने के अल्लाह तबारक व तआला के पास है। अन्नाफ़ अद्दार, नफा देने वाला अल्लाह, ज़रर देने वाला अल्लाह तबारक व तआला है, अल-ख़ाफ़िज़ुर राफ़, पस्त करने वाला अल्लाह तबारक व तआला है, और बुलंद करने वाला भी अल्लाह तबारक व तआला की ज़ात। इस पर ईमान बढ़ जाता है, और साथ ही साथ बंदे की बंदगी, उसकी कमजोरी, उसकी बेकसी बेबसी भी, उसकी जिल्लत और पस्ती भी नुमाया हो जाती है। अगर मुसीबतों में उबतला ना हो, अगर माल कभी कम ना हो, बीमारी कभी ना आए, हालात नाजुक कभी ना हो जाए, किसी अजीज करीब की मौत ना हो जाए, तो हम आज हमारा मामला यह है कि हम फरामोश कर देते हैं, हम भूल जाते हैं कि हम बंदे हैं, गुलाम हैं, मुसीबतों में मुबतला किए जा सकते हैं, ये बुलंदी है पस्ती भी आ सकती है, ये नफा नफा चल रहा है, जरर नुकसान भी आ सकता है, हम भूल जाते हैं। लेकिन जब मुसीबतें आती हैं, उसका सबसे बड़ा फायदा यह होता है कि बंदा अल्लाह तबारक व तआला के बारे में यह इल्म हासिल कर लेता है, यह मारिफत मिल जाती है कि हर तरह की ताकत अल्लाह के हाथ में है, बंदा बेकस बेबस मजबूर है, उसके हाथ में कुछ नहीं है, बीमारी नहीं डाल सकता, मौत नहीं रोक सकता, खसारा नहीं हटा सकता, दिवालियेपन का इजाला नहीं कर सकता, यह सब अल्लाह तबारक व तआला के हाथ में। सबसे बड़ा फायदा यह ईमान का फायदा, ईमान फायदा है ये। ऐसे ही बंदा, दूसरा फायदा क्या होता है, जब मुसीबतों से गुजरता है इंसान, आजमाइशों से गुजरता है, दूसरा फायदा ये होता है कि बंदा अपने अमल का, अपने किरदार का, अपने करतूत का जायजा लेता है। अगर देखता है कि जिंदगी के अंदर रियाकारी है, दिखावा है, नमूद है, शोहरत है, चर्चा है, तो अपने अमल सालेह के अंदर मुखलिस हो जाता है, अल्लाह के लिए अमल करना शुरू कर देता है, उसे एहसास होता है कि इतनी सारी नेकियां, शायद ऐसा तो नहीं कि रद्द हो जा रही है, ऐसा तो नहीं कि दियाकारी और दिखावे की नजर हो जा रही है, अल्लाह के लिए अमल साले करना चाहिए, ये जज्बा उसके अंदर कूट कूट करके भर जाता है। ऐसे ही मेरे भाइयों, मुसीबतों के फवाइद में से एक बहुत बड़ा फायदा यह है कि बंदे के दर्जा बुलंद हो जाते हैं। अल्लाह के नबी ने फरमाया ना, अल्लाह के नबी ने फरमाया कि उसका दर्जा बुलंद हो जाता है, उसका अजर सवाब बढ़ जाता है, और उसके गुनाह मिट जाते हैं, गुनाह मिट जाते हैं। हदीसें आपके सामने पेश की गई, उसमें सारी बातें आती हैं, रफे दर्जात का तस्किरा आता है, ऐसे ही गुनाहों की माफी का तस्किरा आता है, और यहां तक कि कांटा भी मुसलमान को चुभ जाए, मोमिन को, और अल्लाह के फैसले पर राजी हो, तो उसके उसका भी बदला अल्लाह तबारक व तआला उसे यह देता है कि उसके गुनाहों को माफ फरमा देता है, उसके गुनाहों का कफारा बना देता है। ये सारे फवाइद हैं। ऐसे ही गुनाहों, ऐसे ही मुसीबतों के फवाइद में से एक बहुत बड़ा फायदा यह है कि अल्लाह तबारक व तआला इंसान को जब मुसीबतों पर वो सब्र करे और कामयाबी से हम किनार हो जाए, नाकाम ना हो बल्कि कामयाब हो जाए अल्लाह तबारक व तआला की इब्तिला में, आजमाइश में, तो उसका फायदा ये मिलता है उसे कि अल्लाह तबारक व तआला उसे उस नुकसान से बड़ा फायदा अता फरमा देता है।
हमारी और आपकी सोच तो यही है ना, फायदा कैसे मिलेगा, दुनिया में ज्यादा फायदा कैसे मिलेगा, इससे ज्यादा फायदा कैसे मिलेगा। ये लो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह के कलाम की आयात में हमें ये भी पैगाम मिलता है। हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम का वाकया सब लोग जानते हैं, हजरत अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह तआला, हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम की बात कर रहा हूं मैं, नबी इलाह अल्लाह तबारक तआला के पैगंबर हजरत अय्यूब अलैहिस्सलाम बीमारियों में रहे, परेशानियों में रहे, उसके इलाज का तरीका अल्लाह तबारक तआला ने कुरान करीम में बतलाया, और उसके बाद सारा वाकया जिक्र करने के बाद आप देखिए कि सब के सब खत्म हो गए, मौतें हो गई, ऐसा कारिब चले गए, बीवी बच्चे चले गए। अल्लाह तबारक तआला ने क्या फरमाया कि जब उन्होंने सब्र किया, अल्लाह के फैसले पर राजी रहे, अल्लाह तबारक तआला की जात में अल्लाह की शान में कोई नाजेबा बात ना कही, अल्लाह के फैसले पर राजी रहने के साथ उसका शुक्रिया अदा करते रहे, उसकी हमद में उसकी तस्बीह खानी करते रहे, तहलील करते रहे, अल्लाह तबारक तआला का जिक्र करते रहे, मुस्तकिल जिक्र करते रहे। तो अल्लाह तबारक तआला ने जो माल चला गया था उसके बदले कई गुना माल अता फरमा दिया, औलाद चली गई थी कई गुना औलाद अता फरमा दिया, और असबाब चले गए थे कई गुना अल्लाह तबारक तआला ने उसका बदला अल्लाह तबारक तआला ने अता फरमा दिया। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में सहाबे किराम की सीरत में आप देखिए, हजरत उम्मे सुलेम रजी अल्लाह तआला अन्हा, उम्मे सुलेम रजी अल्लाह तआला अन्हा, और इस वाकये में भी इबरत है हर मर्द के लिए, हर औरत के लिए, अबू तलहा अंसारी रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में हम जानते हैं। मेरे भाइयों, आप जानते हैं कि उम्मे सुलेम हजरत अनस इब्न मालिक की वालिदा है रजी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन, इनकी वालिदा है, वफात हो गई शौहर की, और मामला क्या हुआ, अबू तलहा से निकाह हो गया, मामला यह हुआ कि बच्चे की वफात हो गई, बच्चे की वफात हो गई, मौत हो गई, लेकिन कुर्बान जाइए हजरत उम्मे सुलेम पर रजी अल्लाह तआला अन्हा, बच्चे की मौत हो गई, उसे चादर डाल करके सुला दिया, शौहर घर के अंदर आए, रात में पहुंचे, भूखे प्यासे थके मांदे खैरियत पूछी, बता दिया तो बच्चा तो बहुत खैरियत से है, बहुत आफियत में है, बहुत राहत में है, खाना खा लिया, खाना खाने के बाद रात गुजारी, बीवी के साथ सोहबत भी किया, सुबह उठ करके बतलाया कि अल्लाह तबारक उतारा ने जो नेमत हमें अता फरमाई थी, अमानत अता फरमाई थी, वो अमानत अल्लाह तबारक उतारा ने छीन लिया, यानी बच्चे की वफात हो गई, अल्लाह के फैसले पर राजी रहे। क्या हुआ उसके बाद अल्लाह तबारक तआला ने दूसरा उस रात जो ताल्लुक कायम हुआ था ज़ौजैन के दरमियान, उसकी बरकतों से अल्लाह ने दूसरी औलाद, दूसरा बेटा अता फरमाया, अब्दुल्लाह का नाम था, और उससे 9 बेटे पैदा हुए, सब के सब बड़े बड़े उलमा गुजरे और कुरान करीम के उलमा, अल्लाह के दीन के दायान बन गए। तो अल्लाह तबारक तआला कई गुना खैर अता फरमाता है। ऐसे ही मेरे भाई और बहुत सारे फवाइद हैं, खैर अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह तबारक तआला हमें और आपको आज फी जमाना इस दौर में, खास तौर पर हम बहुत सारी आजमाइशों से गुजर रहे हैं, माल की, जिस्म की, जान की, इज्जत की, आबरू की, सेहत की, तंदुरुस्ती की, हर तरह की मुसीबतें, और सबसे बड़ी आजमाइश तो दीन की है, सबसे बड़ी आजमाइश तो अकीदे और ईमान की है, सबसे बड़ी आजमाइश तो अल्लाह तबारक तआला के दीन पर इस्तिकामत के हवाले से है। ये सारी मुसीबतें मेरे भाइयों, हमें चाहिए कि मुसीबतों के साथ हमारा रवैया क्या होना चाहिए, अल्लाह की किताब की रोशनी में, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों की रोशनी में उसे अख्तियार करें, और मुसीबतों को रफे दर्जात का जरिया बनाएं, ईमान की मजबूती का जरिया बनाएं, इखलास का जरिया बनाएं, गुनाहों की माफी का जरिया बनाएं, और ऐसे ही मेरे भाइयों, मेरे बुजुर्गों, मुस्तकबिल में आने वाली आजमाइशों पर सब्र करने के लिए अपने अंदर हिम्मत और हौसला पैदा करने का जरिया बनाएं। अल्लाह तबारक तआला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए। आमीन रब्बिल आलमीन, सल्लल्लाहु वसल्लम व बारक अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله और वाल वाल पर हम वहां